ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମର ଏହି କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ସେକେଣ୍ଡ କ୍ଲାସରେ ସ୍ୱାଗତ। ଏଠି ଆମେ ନେଟୱର୍କ ଟୋପୋଲୋଜିର ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସରେ ଯାହା ଦେଖିଥିଲୁ ଆଜି ତାର ସେକେଣ୍ଡ ପାର୍ଟକୁ ଯିବା। ଏଠି ଯେମିତି ଆମେ ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସରେ ବସ୍ ଟୋପୋଲୋଜି ଉପରେ ଦେଖିଥିଲୁ, ଆଜି ଆମେ ରିଙ୍ଗ ଟୋପୋଲୋଜି ଉପରେ ଦେଖିବା। ଏଠି ରିଙ୍ଗ ଟୋପୋଲୋଜି କିଛି ଆମେ ଜାଣିପାରୁଥିବା ଯେ ରିଙ୍ଗ ଟୋପୋଲୋଜି କେଉଁ ଟାଇପ୍ର ହୋଇପାରିବ। ବୋଲେ ଏଠି ଧର ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ରହିଲା, ତାହେଲେ ନେକ୍ସଟ ଏଠି ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ନେକ୍ସଟ ଏଠି ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ତ ଏ ପ୍ରକାର ରିଙ୍ଗ ସେପ୍ରେ ଯେହେତୁ ରହୁଥିବାରୁ ଏଟାକୁ ରିଙ୍ଗ ଟୋପୋଲୋଜି କୁହାଯାଏ। ତା'ର ଆମେ ପଏଣ୍ଟ ଦ୍ୱାରା କିଛି ଦେଖିବା, ଯେମିତି ଇନ୍ ଦିସ୍ ଟୋପୋଲୋଜି ଦ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଇଜ୍ ପାସ୍ଡ ଫ୍ରମ୍ ୱାନ୍ ନୋଡ୍ ଟୁ ଆନଦର୍ ନୋଡ୍ ଇନ୍ ଏ ସିରିଜ। ତା'ମାନେ ଏ ପ୍ରକାର ଗୋଟେ ସିରିଜ ପ୍ରକାର, ତା'ମାନେ ଏଠୁ ଏ କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ, ନେକ୍ସଟ ଏ କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ଏ କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ, ନେକ୍ସଟ ଏଠୁ, ନେକ୍ସଟ ଏ କମ୍ପ୍ୟୁଟର, ଏ ପ୍ରକାର ଗୋଟେ ସିରିଜରେ ଯାଇଥାଏ। ସୋ ଇଟ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ରିଙ୍ଗ ଟୋପୋଲୋଜି, ଯେହେତୁ ରିଙ୍ଗ ପରି ବି ହେଇଯାଏ ସେଥିପାଇଁ ଏଠିକୁ ରିଙ୍ଗ ଟୋପୋଲୋଜି କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ଦ ଏଣ୍ଟାୟର ନେଟୱାର୍କ ଗୋଜ୍ ଡାଉନ୍ ଇଫ୍ ଏନି ୱାନ୍ ଅଫ୍ ଦ ନୋଡ୍ ଅର୍ ଲିଙ୍କ ଇଜ୍ ଫେଲ୍। ତ ତା'ମାନେ ଏ ଭିତରୁ ଯଦି ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ବି ଯଦି ଖରାପ ହୋଇଯାଏ, ମନେକର ଧର ଏଇ କମ୍ପ୍ୟୁଟରଟା ଖରାପ ହୋଇଗଲା, ତାହେଲେ ଏଠୁ ଡେଟା ଆଉ ନେକ୍ସଟ କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଯାଇପାରିବ ନାହିଁ, ଯେହେତୁ ଏଠି ଗୋଟେ କଟ୍ ହେଇଗଲା, ମାନେ ଡେଟା ଏଠୁ ହିଁ ଷ୍ଟପ୍ ହୋଇଯିବ ଆଉ ଆଗକୁ ଯାଇପାରିବ ନାହିଁ, ତାହେଲେ ଏ ପୁରା ନେଟୱାର୍କଟା ଷ୍ଟପ୍ ହୋଇଯିବ। ଆଣ୍ଡ ଇନ୍ ଦିସ୍ ଏଣ୍ଡ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ୱାନ୍ ଅଫ୍ ଦ ସିମ୍ପଲ୍ ଟୋପୋଲୋଜି। ୟେସ୍, ଯଦି ଆମେ ଅନ୍ୟ ଟୋପୋଲୋଜିକୁ ଦେଖିବା ତାହେଲେ ଗୋଟେ ବହୁତ ସିମ୍ପଲ୍ ଟୋପୋଲୋଜି, କାରଣ ଏଠି ଗୋଟେ ୱାୟାର୍ରେ ହିଁ ଏ ପୁରା ଟୋପୋଲୋଜିଟା ହୋଇଯାଏ। ତା'ମାନେ ଏଠୁ ଡାଇରେକ୍ଟ ଗୋଟେ ୱାୟାର୍ ଯିବ, ସେଠୁ ନେକ୍ସଟ ଏଠି ଗୋଟେ ଡାଇରେକ୍ଟ ୱାୟାର୍, ଗୋଟେ ୱାୟାର୍ରେ ହିଁ ପୁରା ନେଟୱାର୍କଟା ରହୁଛି, ତ ଏଥିପାଇଁ ଏଠି ଟିକେ ସିମ୍ପଲ୍ ହିଁ ରହେ। ତ ଏଠି ଜ୍ୟାଦା ସ୍ୱିଚ୍ର ବେଶୀ ୟୁଜ୍ ହୁଏ ନାହିଁ। ତ ନେକ୍ସଟ ଏଥର ଆଡ଼ଭାଣ୍ଟେଜ, ତ ଏଡିସନ୍ ଅଫ୍ ନ୍ୟୁ ନୋଡ୍ ଡଜ୍ ନଟ୍ ଡିଗ୍ରେଡ୍ ଦ ପରଫର୍ମାନ୍ସ ଅଫ୍ ଦ ନେଟୱାର୍କ। ତା'ମାନେ ଏଠି ଯଦି ଆମେ କିଛି ଆଉ ନୂଆ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ୟା ନୂଆ କିଛି ଡିଭାଇସ୍ ଯଦି ଏଠି ଯୋଡ଼ିବା, ତାହେଲେ ଏସବୁ କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଜ୍ୟାଦା କିଛି ଫରକ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ। ତା'ମାନେ ଏମାନଙ୍କର ସ୍ପିଡ଼୍ରେ ଏମିତି କିଛି ସ୍ଲୋ ୟା କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେବାର ଜ୍ୟାଦା ଚାନ୍ସେସ୍ ନଥାଏ ଏ ଟାଇପ୍ର ନେଟୱାର୍କରେ। ସୋ ଅଦର କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ପରଫର୍ମାନ୍ସ ଏଠି କିଛି ଡିଗ୍ରେଡ୍ ହେବାର ଚାନ୍ସେସ୍ଟା ନଥାଏ। ଦେନ୍ ନେକ୍ସଟ ଆଡ଼ଭାଣ୍ଟେଜ୍ ହେଲା ଯେ ଇଚ୍ ନୋଡ୍ ହ୍ୟାଜ୍ ଅନ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଆକ୍ସେସ୍ ଟୁ ଅଦର ନୋଡ୍ ଇନ୍ ଦ ନେଟୱାର୍କ। ତା'ମାନେ ଏଠି ପ୍ରତ୍ୟେକ ନୋଡ୍ ୟା ପ୍ରତ୍ୟେକ ଡିଭାଇସ୍ ୟା ପ୍ରତ୍ୟେକ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଯାହା ଏଠି କନେକ୍ଟେଡ଼୍ ହୋଇଥିବ, ସମସ୍ତେ ଇକ୍ୱାଲି ନେଟୱାର୍କର ସ୍ପିଡ଼୍ଟାକୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିବେ ୟା ସମସ୍ତେ ସମାନ ସ୍ପିଡ଼୍ରେ ଡେଟା ପାଇବେ। ଏମିତି ନୁହେଁ ଯେ କାହାକୁ ଟିକେ ଅଧିକ ସ୍ପିଡ଼୍ରେ ଯିବ ୟା କିଏ ଜ୍ୟାଦା ମାନେ ସ୍ପିଡ଼୍ରେ ଆସିବ। ତ ଏଠି ପ୍ରାୟ ସମସ୍ତଙ୍କ ସ୍ପିଡ଼୍ଟା ସେମ୍ ଟାଇପ୍ର ଇକ୍ୱାଲି ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟ୍ ହୁଏ, କାରଣ ସେ ଗୋଟେ ୱାୟାର୍ରେ ହିଁ ସମସ୍ତେ ମାନେ କନେକ୍ଟେଡ଼୍ ହୋଇଥାନ୍ତି। ଦେନ୍ ତ ଚାନ୍ସେସ୍ ଅଫ୍ କୋଲିଜନ୍ ଇଜ୍ ଲେସ୍। ସୋ ଏଠି ଯେଉଁ ଡେଟାର ଯେଉଁ କୋଲିଜନ୍ ହେବାର ଚାନ୍ସେସ୍ ଅଛି, ଯେଉଁ ଡେଟା ମାନେ ସ୍ଲୋ ହୋଇଯାଏ ୟା ଡେଟା ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ୱାୟାର୍ରେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ଡେଟା ଆସିଯାଏ, ତ ସେତେବେଳେ ଯେହେତୁ ଡେଟା ସ୍ଲୋ ହୋଇଯିବ, ତ ସେଇ କୋଲିଜନ୍ ୟା ଯେଉଁ ଡେଟା ଭିତରେ ଯେଉଁ ପିଟି ହୋଇଯିବାର ଯେଉଁ ଚାନ୍ସେସ୍ ରହିଥାଏ ୟା ଡେଟାଟା ସ୍ଲୋ ଡାଉନ୍ ହୋଇଯାଏ, ସେଇଟା ଏଠି ବହୁତ କମ୍ ଚାନ୍ସେସ୍ ରହିଥାଏ। ଆଣ୍ଡ ଚିପ୍ ଟୁ ଇନଷ୍ଟଲ୍ ଆଣ୍ଡ ଏକ୍ସପାଣ୍ଡ। ତା'ମାନେ ଏ ପ୍ରକାର ନେଟୱାର୍କ ତିଆରି କରିବା ଟିକେ ଶସ୍ତା ରହେ, ଆଉ ଏଠି ଆମେ ଇଜିଲି ଆମେ ଏଇଟାକୁ ଏକ୍ସପାଣ୍ଡ କରିପାରିବା ୟା ଏଠି ଆଉ ଗୋଟେ କିଛି ନୂଆ ଡିଭାଇସ୍ ୟା ନୋଟ୍ ସବୁ ଏଠି ଯୋଡ଼ିପାରିବା, ଆଉ ଏଇଟା ଟିକେ ଶସ୍ତା ରହେ। ଯେଥି ଏଠି କମ୍ ୱାୟାର୍ ୟା କମ୍ ଯେଉଁ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ୍ ହବ୍ ୟା ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ୍ ସ୍ୱିଚ୍ର ଜ୍ୟାଦା ୟୁଜ୍ ହୁଏ ନାହିଁ, ତ ଏଥିପାଇଁ ଇଏ ଟାଇପ୍ର ନେଟୱାର୍କ ଟିକେ ଶସ୍ତା ରହେ ଚିପ୍। ଦେନ୍ ଡିସଆଡ଼ଭାଣ୍ଟେଜ୍, ଟ୍ରବୁଲ୍ ସୁଟିଂ ଇଜ୍ ଡିଫିକଲ୍ଟ ଇନ୍ ରିଙ୍ଗ ଟୋପୋଲୋଜି। ତା'ମାନେ ଏ ପ୍ରକାର ନେଟୱାର୍କରେ ଟ୍ରବୁଲ୍ ସୁଟିଂ ଅର୍ଥାତ୍ ଯେକୌଣସି ଜାଗାରେ ଯଦି କିଛି ଟ୍ରବୁଲ୍ ହୋଇଥାଏ ୟା ନେଟୱାର୍କରେ କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହୁଏ, ତାକୁ ଠିକ୍ କରିବାକୁ ଆମେ କହୁଛୁ ଟ୍ରବୁଲ୍ ସୁଟିଂ। ତ ଏ ପ୍ରକାର ନେଟୱାର୍କ ଟୋପୋଲୋଜିରେ ଯଦି କିଛି ଜାଗାରେ ଯଦି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଦେଖାଯାଏ ଏ ନେଟୱାର୍କରେ, ତାହେଲେ କେଉଁ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ୟା କେଉଁ ନୋଡ଼୍ରେ ସେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ଟା କ୍ରିଏଟ୍ ହୋଇଛି, ତାକୁ ଟିକେ ଟ୍ରେସ୍ କରିବା ଏ କେସେସ୍ ମାନଙ୍କରେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହୋଇଯାଏ, କାରଣ ଏଣ୍ଟାୟର ନେଟୱାର୍କ ହିଁ ପୁରା ଷ୍ଟପ୍ ହୋଇଯିବ। ତ ସେଥିପାଇଁ କେଉଁ ଜାଗାରେ ଫଲ୍ଟ ହୋଇଛି ଏ ଟିକେ ଡିକ୍ଟେଟ୍ କରିବା, ଏଇଠି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହୋଇଯାଏ। ଦେନ୍ ଏଡିଂ ଅର୍ ରିମୁଭିଂ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ୱିଲ୍ ଡିଷ୍ଟର୍ବ ଦ ଟ୍ରାନ୍ସମିସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ଡେଟା ଇନ୍ ଦ ନେଟୱାର୍କ। ତା'ମାନେ ଏଠି ଯଦି ଆମେ କିଛି ନୂଆ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଯୋଡ଼ିବା ୟା ଧର କିଛି କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଏଠୁ ରିମୁଭ୍ କରିବା, ତାହେଲେ ଏ ପୁରା କମ୍ପ୍ୟୁଟରର କାମଟା ଏଠି ଷ୍ଟପ୍ ହୋଇଯିବ। ତା'ମାନେ ପୁରା କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଅନ୍ୟମାନେ କିଛି ଆଉ ଏଠି
काम करिवे नाही कारण से समय धर मन कर ए कंप्यूटर को जदि आमे इठ काढी देबा या इठ किछि रिपेयरिंग करिवा ताहले ए पूरा कंप्यूटर से समय पई इठ पूरा कंप्यूटर टा स्टॉप माने पूरा नेटवर्क टा इठ स्टॉप हो जीवो तो सेति पई कोनोसी गोटे कंप्यूटर को रिमूव या किछि जदि आमे चेंजेस करूछु ताहले पूरा नेटवर्क टा इठ से समय पई डिस्टर्ब रहिबो या से समय पई शटडाउन रहि जीवो देन द फेलियर ऑफ वन नोड इन द रिंग टोपोलोजी इफेक्ट द अदर नोड्स इन द रिंग टोपोलोजी इट मीन्स जदि भितर गोटे भी जदि नोड खराब हो जाए या प्रॉब्लम हो जाए ताहले पूरा टोटल सब नोड को सेटा इफेक्टेड हेबे या समस्त नोड आउ काम करि परिबे नाही तो ए प्रकार समस्त एठी इफेक्ट हो जाए जदि गोटे कोनोसी कंप्यूटर या नोड जदि खराब हो जाए तो ए सब एतर जो मेजर डिसएडवांटेज आई थिंक ये लास्ट पॉइंट का बहुत मेजर डिसएडवांटेज इसटा तो बर्तमान आम मेस टोपोलोजी देखा मेस टोपोलोजी जी आम डायग्राम रे देखी पार्थिवा एटी प्राय सब कंप्यूटर जेहेतु प्रत्येक कंप्यूटर संगे डायरेक्ट कनेक्ट होता है तो ये मैंने गोटे मेस टाइप रो क्रिएट कर गोटे मैंने जाली टाइप रो क्रिएट हो तो से प्रकार टोपोलोजी को आम मेस टोपोलोजी कौ तो ये आम पॉइंट देखी पार्थिवा इन दिस टोपोलोजी ऑल the computer present in the network are connected with each other tahale pratyek computer anya gote computer soito directly ethi compute connect heitho to pratyek computer direct gote wire dwara pratyek computer soito ethi connect heithae then here each computer share information directly with other computer tahale pratyek computer au konosi bypass re na jaikri directly data pratyek गोटे कंप्यूटर को से सीधा सीधा सड़क डायरेक्ट डेटा दे पारे मन कर ए कंप्यूटर एटा को डेटा देबार छ ताले ए वायर रे सीधा डेटा एठी देबो ए कंप्यूटर एटा को देबार छ ताले ए वायर रे सीधा से डेटा पास करे पारिबो देन हियर ए सेपरेट सर्वर इज नॉट एसेंशियल तो ए केसेस रे सर्वर या क्लाइंट एंती किछि दरकार पड़िबो नाही ताले कोनोसी सर्वर या कोनोसी कंप्यूटर का में एठी लोड दिया जाए नाही प्रत्येक कंप्यूटर निजे निजे लोड निजे निजे मैंने हैंडल करती और से मैंने डायरेक्टली डेटा गोटे अन्य सहित तो सीधा सड़क से मैंने शेयर करती तो ये सर्वर रो कौन सी काम न था एंड इट इज पॉसिबल इन स्मॉल नेटवर्क तो ये प्रकार सिस्टम या ये प्रकार टोपोलोजी छोटो मानकर नेटवर्क छोटो नेटवर्क मान ठीक हो पार कि तो बहुत बड़ बड़ नेटवर्क एत गुड़ा वायर एत को मेन्टेन करवाटा बहुत कष्ट हो जाए देन तापर आम आसवा यार एडवांटेजेस तो ईच कनेक्शन कैन कैरी इट्स ओन डेटा लोड तो जेहेतु प्रत्येक कनेक्शन या प्रत्येक कंप्यूटर निज निजर गोटे डेटा लोड से माने रखंती तो से माने जेतकी माने माने प्रत्येक मनकर ए कंप्यूटर कंप्यूटर जेतकी डेटा जीवार छ से तार निजर हिसाब रे से लोड रहिला सेंती ए कंप्यूटर ए दुटा कंप्यूटर भितरे जहां डेटा रहिबो जीवा आसीबा सब ए गोटे वायर रे से डेटा जीवा आसीबा तो ए माने अन्य मान को ए लोड को माने इफेक्ट पकांती नाही तो एठी जेते डेटा जाउची ए गोटे वायर रे दुईटी कंप्यूटर भितरे डेटा जाउथिबो ए कंप्यूटर भितरे माने ए गोटे वायर रे सेतकी डेटा जहा जीवाटा से ता हिसाब रे जाउथिबो तो सेति पई प्रत्येक कनेक्शन तार निजर सो डेटा लोड हिसाब रे से गोटे कंप्यूटर आ गोटे कंप्यूटर डायरेक्ट जाए अर्थात एक वायर द्वारा ए इफेक्ट हेबो नाही तो एतर द्वारा अन्य माने इफेक्ट हेबे नाही जे जार वायर रे डेटा को दियानिया करूथिबे इट इज रोबस्ट तो ए प्रकार टोपोलोजी बहुत पावरफुल टोपोलोजी अर्थात ये पावरफुल कहार अर्थ है जे ए प्रकार टोपोलोजी द्वारा कंप्यूटर मैंने मैंने या नेटवर्क टा एत सहजरे ब्रेक डाउन हुए नी या सट डाउन हो जाए जदि भी किसी प्रॉब्लम हेले भी मनकर कौन सी भी गोटे जगार प्रॉब्लम हेले भी अन्य मैंने इजिली डेटा को ट्रांसमिट कर पारती तो एथपाय ए प्रकार नेटवर्क एत सहजरे मैंने खराब हुए ना या सट डाउन हुए ना देन फॉल्ट इज डायग्नोस्ड इजिली अर्थात फॉल्ट इज डायग्नोस्ड डायग्नोस्ड माने डायग्नोसिस जोटा में कहूँ या डिक्टेट करवाटा तो ये फॉल्ट डिटेक्शन सिंपल कहले जब आम डायग्नोस न कही पार तो या जब जानवा नहीं तो डिटेक्शन आम कही पार या फॉल्ट खोजा कौ जगार फॉल्ट अच्छे यहाँ ये बहुत इजिली हो जाए तो ये जोटा गोटे किसी जदि फल्ट तक आम डायग्नोसीस करवा कौ जगार से तो ये ज्यादा ये इजी हो जाए तो आम आराम मन कर थर ए कंप्यूटर रे किसी प्रॉब्लम है थर एठू एठी डेटा जाऊ ना तो आम सिंपल ए वायर को चेक करवा बाकी
वायर मान को हमको किछि चेक करिबा नै तो सेति पे हमें एठी फॉल्ट डायग्नोसिस हमें इजीली करि परिबा देन मैसेज डिलीवरी इज मोर रिलायबल अर्थात एठी जो इन्फॉर्मेशन या जो मैसेज गोटे कंप्यूटर आ गोटे कंप्यूटर को जीवो ये निश्चित भाव रे से कंप्यूटर को जाई परिबो एठी माने से मैसेज रे किछि फॉल्ट हेबार या मैसेज न जाई परिबो ए प्रकार संभावना एठी कम एकर है जेहेतु प्रत्येक वायर माने गोटे सिम सेपरेट वायर द्वारा ही से मेसेजटा गोटे कंप्यूटर आ गोटे कंप्यूटर जाए तो से अन्य कंप्यूटर मानकर द्वारा से इनफर्मेसनटा डिस्टर्ब हेबार चान्सेसटा ज्यादा न थाए से ये मेसेज या इनफर्मेसन गोटे कंप्यूटर अन्य कंप्यूटर जो जीवार जो चान्सेसटा ये बहुत ज्यादा रहे से आम ताऊपर भरोसा कर पार्बा जे ये आमर इनफर्मेसन निश्चित भाव गोटे कंप्यूटर आ गोटे कंप्यूटर जापारे तो ये रिलायबल या भरोसा योग्य इजिली आम इनफर्मेसनटा ये सियोर जाऊ प्रकार आम ताऊपर भरोसा कर पार्बा ये टाइप नेटवर्क देन नेक्स्ट आम आसवा आउ एडवांटेज जे नेटवर्क कंजेक्शन या कंजेस्टेड है जीवाटा जोटा हाँ इज मिनिमम ड्यू टू लार्ज नंबर ऑफ लिंक जेहेतु प्रत्येक कंप्यूटर डायरेक्टली गोटे गोटे कंप्यूटर सहित कनेक्टेड है थांती तो ये नेटवर्क भितर कौन सी कंजेसन हेबार चान्सेसटा न था या कंजेस्टेड हुए या मैंने चोक हो जाए ना डेटा तो जेहेतु ये डेटा माने ज्यादा हेबार चांसेस नहीं प्रत्येक सेपरेट सेपरेट वायर द्वारा आम इजिली गोटे कंप्यूटर आ गोटे कंप्यूटर को डेटा दे था तो गोटे गोटे वायर रे डेटार लोड हेबार चान्सेसटा बोले अधिक लोड हेबार चान्सटा कम थाए तो से डेटा भितर या नेटवर्क कौन सी कंजेस्टेड हेबार चान्सेसटा न थाए तो डेटा मैंने इजिली गोटे गोटे सेपरेट लिंक द्वारा से मैंने आराम गोटे कंप्यूटर अन्य कंप्यूटर को सेयार हो जाए ओके इट प्रोवाइड्स सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी तो ये प्रकार नेटवर्क द्वारा आम सिक्योरिटी टा ज्यादा रहे कारण प्रत्येक कंप्यूटर डायरेक्टली गोटे गोटे वायर द्वारा सीधा जेहेतु कनेक्टेड हो था तो अन्य कंप्यूटर मानकर द्वारा से माने एफेक्ट हेबार चान्सेसटा कम एका थाए तो से अन्य कंप्यूटर मैंने ये कंप्यूटर मैंने प्राइवेसी या सिक्योरिटी उपरे ज्यादा हेम्पर करते ना तो से कंप्यूटर टू कंप्यूटर ही जहाँ सिक्योरिटी इश्यू रहे तो ये कंप्यूटर सीधा इनफर्मेसन जेहेतु गोटे डायरेक्ट गोटे कंप्यूटर जाए तो अन्य कंप्यूटर मैंने किसी हेम्पर करती ना देन सो इतिपाई प्राइवेसी भी सेंती मेंटेन हो पारे तो से डायरेक्ट गोटे कंप्यूटर ही तार इनफर्मेसन सेयार होचे तो अन्य माने तार प्राइवेसी को लीक करी पारंती नहीं या तार भितर से माने डिस्टर्बेंस करी पारंती नहीं तो से प्राइवेसीटा ज्यादा एठी मेंटेन हो पारिबो देन डिसएडवांटेज सो इट इज वेरी डिफिकल्ट टू कॉन्फिगरेशन या कॉन्फिगर्ड एंड इंस्टॉल तो ए प्रकार नेटवर्क क्रिएट करिबाटा या सेटअप करेबार या ताकू कॉन्फिगरेट करिबा कॉन्फिगरेशन माने एठी तार जो माने पूरा सेटिंग करिबार एठी डिफिकल्ट हो जाए तो ए प्रकार नेटवर्क कारण बहुत गुड़ा वायर एठी गोटे कंप्यूटर अन्य कंप्यूटर को जाय था सेति पे ए प्रकार सेटअप करिबा टिके मुश्किल हो जाए देन बल्क वायरिंग इज रिक्वायर्ड तो एठी जेतु जोटा कहते हैं वायर रो बहुत रिक्वायरमेंट रहे तो से प्रकार नेटवर्क टू एक तो कन्फ्यूजन करवाटा मुस्किल हो जाए आउ ए प्रकार वायर को मेंटेन करवाटा भी बहुत मुस्किल एत वायर सब जीव गोटे कंप्यूटर प्रत्येक कंप्यूटर को जाए देन नेक्स्ट डिसएडवांटेज है कॉस्ट ऑफ इम्प्लीमेंटिंग एंड मेंटेनिंग इज मेंटेनेंस इज हायर तो ए प्रकार नेटवर्क को मेंटेन करवा या तार मैंने मेंटेनेंस करेबार मैंने ठीक से रखिबार रे बहुत कॉस्ट इफेक्टिव हो जाए ये कारण एत वायर मान को ठीक से मेंटेन करवाटा बहुत कष्ट तो से गोटे कॉस्टली मैंने टास्क हो देन सुइटेबल फॉर लेस नंबर ऑफ डिवाइस एज केबल कॉस्ट इज हायर तो ए प्रकार नेटवर्क आम छोट छोट नेटवर्क मानक ठीक से करी ए प्रकार टोपोलोजी किंतु याकू आम जदि बहुत बड़ बड़ लार्ज नेटवर्क मानक करवा आम केबुल कॉस्ट आमको बहुत हाई हो बहुत ज्यादा केबुल कॉस्ट एठी पड़ी ओके तो नेक्स्ट आम जो टोपोलोजी देखा से है ट्री टोपोलोजी आम देखिपार्थवा इठी ये पूरा सेप को देखे आमको ट्री पड़ी देखा भी होची सो दिस टोपोलोजी इज जॉइंट्स डिफरेंट स्टार नेटवर्क्स
इंटु ए सिंगल नेटवर्क या एठी हमें डिफरेंट स्टार नेटवर्क माने देखो एठी जदी भल से देखिबा ये पूरा एरिया टा देखो गुटे स्टार टोपोलॉजी क्रिएट होचे एठी गुटे हब लागिचे हब रे दुई तीनटा डिवाइस एठी लागिचे पुनी एठी गुटे वायर गला ए हब को जाइचे आ एठी फेर पुनी दुई तीनटी डिवाइस ले तो ए पाखरे गुटे छोटो स्टार टाइप रो हला ए पाखरे गुटे छोटो स्टार हला तो ए माने फेर गुटे कनेक्ट हे गरी ए गुटे पूरा बैकबोन रे सहित ए माने लागिचेंति तो ए प्रकार गुटे बैकबोन जोटा में बस टोपोलॉजी रे देखुचू से टोपोलॉजी कुही ए गुटे प्रकार एक्सटेंड करी छी तामे एठी गुटे किछि छी रिंग टोपोलॉजी ए सॉरी स्टार टोपोलॉजी जोटा कि गुटे प्रकार बस टोपोलॉजी सहित हे जोड़ी छी सो ए प्रकार एटा गुटे ट्री शेप क्रिएट करू छी कारण गुटे बैकबोन रु फेर पुणी गुटे एठी गुटे ब्रांच जाय छी एठू फेर गुटे माने स्विच रु फेर केतरा कंप्यूटर लागिला ए स्विच रु फेर केतरा कंप्यूटर ए प्रकार गुटे स्टार ए हमरो ट्री शेप हे छी सेति पे एटा को हमें ट्री टोपोलॉजी कहू छी इट इंक्लूड ए सेंट्रल कनेक्टेड डिवाइस इज कॉल्ड हब तो ये प्रत्येक देखी थी गोटे गोटे सेंट्रल डिवाइस मैंने यूज होती है जोटा हब या स्विच कहूँ तो ये कंप्यूटर मैंने जोड़ी थी आउ ए मैंने फिर गोटे बैकबोन सहित जोड़ी था देपर आम आसवा यार एडभांटेजेसटा कौन रोचे तो ये प्रकार टोपोलोजी देख तार आ गए सिंपल डायग्राम ये देती तो एक्सटेनसन अफ बस एंड स्टार टोपोलोजी अर्थात ये जो टोपोलोजीटा ये बस टोपोलोजी और स्टार टोपोलोजी गोटे प्रकार मिश्रण तो ये देख ये गोटे बस टोपोलोजी टाइप क्रिएट होती जो वायर गला से फेर पुणी गोटे प्रकार स्टार क्रिएट हो देख एतकी एरिया ब्रश बस टोपोलोजी किंतु ये वायर जाइ गोटे गोटे डिवाइस लगभग कथा कि हब लगिक फेर आउ तीन चार डिवाइस लगे तो ये गोटे स्टार क्रिएट होगा ये पाखे भी सेमती गोटे वायर आसला फेर पुणी ये गोटे स्टार क्रिएट है ये पाखे गोटे स्टार क्रिएट है तो एमती स्टार टोपोलोजी आउ बस टोपोलोजी गोटे एक्सटेनसन यहाँ रोचे दे एक्सप्लेनेशन ऑफ नोड्स इज पॉसिबल एंड इजी अर्थात इतर द्वारा आम गोटे नोड को इजिली एटी जोड़ी पार देख ये गोटे नोड जोड़ा है जदि ये गोटे नोड जोड़े तो आम आराम ये स्विच रु सीधा कनेक्शन नहीं गोटे जोड़ी देवा तो ये बाकी मानक आज किसी डिस्टर्बेन्स करार ना ये गोटे नुआ जदि डिवाइस जोड़ ये गोटे वायर नहीं ये गोटे तुम्हें डायरेक्ट डिवाइस जोड़ी पार तो ये इजिली आम गोटे नोड को जेको गोटे स्विच रे आमे आराम रे जोड़ी पार ये जोड़ार अच्छे तेल एठू गोटे ए स्विच रु गोटे वायर नहीं करी जोड़ी पार तो इजिली नोड को एड कर देन इजी मैनेज्ड एंड मेंटेन तो ये प्रकार टोपोलोजी मैनेज आ मेंटेन करवाटा भी सहज के मनकर ए एरिया किसी डिस्टर्बेन्स है तुम एतके एरिया ही खोज ए बाकी मानक आ किसी डिस्टर्ब करार ना तो ये इजिली आम मेंटेन कर मैनेज भी कर गोटे गोटे सेक्शन ये गोटे सेक्शन ये एरिया को आम इजिली एठ मेंटेन हो पार ये एरिया को ये मेंटेन हो पार इजिली ए स्विच या हब द्वारा ये आम जहाँ भी सेटिंग अच्छे ये चेंज कर तो ये मानक अन्य डिस्टर्बेन्स हे ना तो दे एरर डिटेक्शन इज इजिली डन तो ये एरर डिटेक्शन मनकर धर ए कंप्यूटर किसी फल्ट है तेल आम ये जो कंप्यूटर दुईट जो स्विच लगे आम देखा तो अन्य मानक आम ये चिंता करिवार नहीं किंतु मनकर धर ए कंप्यूटर रु एठी जदि किसी कंप्यूटर को जाऊना है तेल आम ए वायर को ही चेक कर चेक करवा स्विच को तापर ए वायर को चेक करवा एठू ए वायर तो किंतु ए बाकी कंप्यूटर मान को आम चेक करवा ना तो ये प्रकार आम इजिली गोटे एरिया को देखिपर सेट करा ही आम फॉल्ट को डायग्नोसिस कर फॉल्ट डिटेक्शन कर तो ये फॉल्ट डिटेक्शन करवाटा भी इजी रहे ये प्रकार टोपोलोजी देन आम आसवा डिसएडवांटेजेस तो ये फास्ट है इट रिक्वायर्ड ह्यूज केबल तो ये गोटे तो बस टो मैंने बस लगे या मेन केबल लगे ट्रंक जोटा कौचुतापर देख ये गोटे वायर जा फेर किसी हब रु लगी तो ये वायर मैंने भी बहुत लगे ये तो ये स्विच रु डायरेक्ट गोटे गोटे वायर जीव एठू फेर डायरेक्ट वायर गोटे जीव तो ये प्रकार ह्यूज केबल ये भी रिक्वायर पड़े किंतु खुशी कथा यहाँ मैच टोपोलोजी अपेक्षा कम एका केबुल ये खर्च हुए देन कॉस्टली टू इम्प्लीमेंट तो ये कॉस्टली को सेन्स कहुए देख ये वायर तो गोटे ठीक अच्छे गोटे खाली मेन बैकबोन लगे किंतु एठू जेन वायर गला तो ये देख गोटे गोटे स्विच मैंने स्विच संख्याटा बहुत ज्यादा हो जाए गोटे स्विच लगेगा ता भितर किसी कंप्यूटर ये वायर वायर ये केतटा वायर लगेगा ये गोटे स्विच रु फेर केतटा वायर लगे अर्थात वायर आउ स्विच ये टी कॉस्टली हो नोट बाय प्रकार टोपोलोजी रे देन इफ मोर नोड्स आर एडेड मेंटेनेंस इज डिफिकल्ट तो
एटी जदि आमे बहुत जदि नोड हे जीवो अर्थात बहुत गुडा कंप्यूटर मान को जदि बहुत गुडा स्विच मान कर द्वारा एठी एठी देखो एठी दुई तीनटा जोडला एठी तीनटी जोडला तेंती बहुत गुडा जदि आमे जोडैबा ताले ए प्रकार नेटवर्क को टिके मेंटेनेंस करबा बे डिफिकल्ट हे जीवो देन इफ द रूट नोड फेल देन होल नेटवर्क विल बी फेल एंड विल स्टॉप इट्स प्रोसेसिंग तो ये गोटे भी बहुत बड़ डिसएडवांटेज जदि सेंट्रल हब या सेंट्रल नोड जदि फेल होला मेन जो सर्वर जदि थिबो तो से मन कर एठी गोटे सर्वर थिबो से सर्वर जदि फेल होगा ताले ए केही भी आ चलिबे नाही कारण डेटा आ जीवनी किंबा ए जदि मन कर जो ए पूरा रूट ए जो बैकबोन जदि एठु कटि गेला या बैकबोन जदि खराब होगा ताले ए पूरा नेटवर्कटा एठी स्टॉप हो जो तो ए प्रकार ये गोटे प्रॉब्लम क्रिएट करे तो से हाँ किंतु एंती ही पारे धर इठु जदि वायर स्टॉप हो गला ताले ए ए कंप्यूटर कंप्यूटर मानकर भितरे डेटा जिबास बा हे पारिबो किंतु ए पूर ए बाकी एरियाटा से आउ नेटवर्क सहित जोडी पारिबे नाही तो एठी नेटवर्क रो रूट जदि खराब हो गला ताले बाकी माने भी प्रॉब्लम रे आसी जिवे दे नेक्स्ट आसला हाइब्रिड टोपोलोजी जेन ना रो आमे जानि परथवा ए आउ ए डायग्राम रो भी जानि परथवा एठी हब ये गोटे हब लगे जोटा गोटे स्टार टोपोलोजी क्रिएट होती गोटे देख वायर आसिक गोटे आउ गोटे क्रिएट है ये गोटे रिंग टोपोलोजी क्रिएट होगा ये गोटे वायर आसिक गोटे बस टोपोलोजी ये प्रकार विभिन्न टोपोलोजी गोटे मिक्स या मिश्रण सो दिस टोपोलोजी इज कम्बिनेसन अफ डिफरेन्ट टोपोलोजी है तो ये बहुत गुड़ा टोपोलोजी को मिसेकर ये टोपोलोजी क्रिएट हुए तो फर एक्सट्राक्टिंग द मैक्सिमम एडवांटेजेस अफ अल टोपोलोजीज और इन अदर वर्ड इट इज ए कम्बिनेसन अफ स्टार रिंग बस टोपोलोजी तो सिंपल वे कहले ये गोटे बहुत गुड़ा टोपोलोजी कम्बिनेसन ना भी देदेजी को टोपोलोजी और आम कहीपर जो ये जो कम्बिनेसन जो डिफरेन्ट डिफरेन्ट टोपोलोजी जो मैंने मैक्सिमम जो एडवांटेजेस अच्छे अर्थात जो भल भल जो एडवांटेजेस अच्छे सबको मिसेक ये गोटे टोपोलोजी भर्ती कर दिखाई तो जोटा कि आम हाइब्रिड टोपोलोजी से कह जाए देन एथिर एडवांटेजेस आसीबा तो फर्स्ट एडवांटेज द हाइब्रिड टोपोलोजी इज मोर इफेक्टिव एज इट यूजेस मल्टीपल टोपोलोजी जेहेतु ये विभिन्न प्रकार टोपोलोजी रो गोटे मिश्रण तो से यहाँ टी इफेक्टिव रहे कारण ये विभिन्न टोपोलोजी जो एडवांटेजेस मान अच्छे मिसेक ये टोपोलोजी या देन द हाइब्रिड टोपोलोजी कंटेन टेन द बेस्ट एंड इफेक्टिव फीचर्स ऑफ द कंबाइंड टोपोलोजी फ्रॉम व्हिच इट इज कंस्ट्रक्टेड अर्थात ए प्रकार टोपोलोजी रे जो प्रकार ए प्रकार टोपोलोजी रे जो प्रकार टोपोलोजी को कंबाइन करके ये टोपोलोजी तैयारी है थी सेठी थिबा जो बेस्ट फीचर्स मान को एठी कंटेंट करा जाए या एठी रखा जाए सो दैट ए टोपोलोजी टा ठीक है ज्यादा इफेक्टिव हो जाए से केसेस मान के तो जेहेतु एटा अन्य अन्य टोपोलोजी को मिसेई कर तैयारी हो जाए देन डिसएडवांटेजेस सो द हाइब्रिड टोपोलोजी इज रिलेटिवली मोर कम्प्लेक्स देन द अदर टोपोलोजी यस जेहेतु एबे देख स्टार टोपोलोजी तमाने एठे पूरा खाली गोटे गोटे हब लगला गोटे स्टार शेप लगला तमाने समस्ते जानले जे एमाने गोटे स्टार टोपोलोजी क्रिएट करचंती एठे रिंग तमाने प्रत्येक कंप्यूटर गोटे रिंग टोपोलोजी रे जोडी गला इजी हो जाउछ किंतु जदि आमे समस्तंको मिसेई देबा ताहले ये गोटे कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर क्रिएट हो तो एठे मेंटेन करबाटी मुश्किल हो जाए केसेस में एंड द हाइब्रिड टोपोलोजी इज डिफिकल्ट टू इंस्टॉल एंड कॉन्फ़िगरेशन यस से पॉइंट आउथरे आसीगला जे ये प्रकार टोपोलोजी को मैंने इंस्टॉल करिबा या क्रिएट करिबा या ताको फिर कॉन्फ़िगरेशन करी सेटिंग करिबार ये बहुत डिफिकल्ट हो जाए ये टोपोलोजी देन कॉस्टली टू इम्प्लीमेंट सो कॉस्ट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर हब एंड एक्सपर्टिस इनक्रीजेस सो ये जो एक्सपर्ट्स या एक्सपर्ट्स जो कहुए ये एक्सपर्ट्स मान को मैंने ज्यादा दरकार पड़े कारण ये प्रकार टोपोलोजी मैंने समस्ते या मेंटेन करें ना प्लस यार जो इनफ्रास्ट्रक्चर जो कॉस्ट ऑफ वायर जो कॉस्ट ऑफ हब मैंने ये ज्यादा रही जाए ये टोपोलोजी रे तो ये प्रकार आम टोपोलोजी मान को देखिलु तो ये विभिन्न प्रकार टोपोलोजी विषय कहगला तो ये आमर ये चैप्टरटा सरीगला नेक्स्ट वीडियो रे आम मैंने गोटे नुआ चैप्टर देखिबा तो ए क्लासटा एतकी रे रहू थैंक यू धन्यवाद।